Hi friends, in today's class we'll start with the Bohr's atomic model. First of all we'll discuss the postulates of Bohr atomic model. सबसे पहले की postulates क्या थी वो discussion करते हैं एंड देन इसके बाद एक एक postulate को इन डिटेल डिस्कशन करेंगे एंड समझेंगे कि क्या बताना चाह रहे थे. जस्ट बिकॉज Bohr's इज ऑलमोस्ट अ फाइनल एटोमिक मॉडल. अब सभी को पता एटोमिक मॉडल सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था जे थॉमसन से. जे जे थॉमसन के मॉडल के अंदर बहुत सारे डिसएडवांटेज थे जिसको ओवरकम किया रदरफोर्ड भाई साहब ने. रदरफोर्ड के अंदर भी कुछ डिसएडवांटेज थे. रदरफोर्ड के डिसएडवांटेज अब हम आगे जाके सॉल्व करने वाले हैं बोर्स एटॉमिक मॉडल के अंदर. अब बोर्स के अंदर भी एक या दो डिसएडवांटेज या फिर लिमिटेशंस तो है ही दोस्तों, बट दिस इज ऑलमोस्ट फाइनल एटॉमिक मॉडल. सो सबसे पहले पोस्टुलेट्स क्या क्या थे वो डिस्कशन कर लेते. सबसे पहले पोस्टुलेट थे मोशन ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन स्टेशनरी ऑर्बिट. मीन्स इलेक्ट्रॉन जहां पे मोमेंट कर रहा है वो मोमेंट जो है जिसका नाम ऑर्बिट सबसे पहले दे दिया गया था दैट इज अ स्टेशनरी वन. इट इज नॉट अ मोबाइल, इट्स अ स्टेशनरी वन. फिक्स्ड एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन मीन्स ईच एंड एवरी इलेक्ट्रॉन आर मोमेंट अराउंड द न्यूक्लियस हैविंग अ फिक्स्ड एनर्जी. Energy change during the transition of an electron. Transition of an electron means basically एक orbit से दूसरी orbit और दूसरी से तीसरी orbit की तरफ जाएंगे तब energy के difference आएगा. That energy difference or energy change during the transition of an electron. And last, fixed angular momentum of an electron. So this is all about your key postulates of Bohr's atomic model. Each and every postulate को in detail discussion करते हैं. So now start with this Bohr's postulate. The general feature of the structure of this hydrogen atom and its spectrum was first explained by Niels Bohr. The important postulate of this theory are as follows. Postulate number one. The electron in a hydrogen atom can move around the nucleus in a circular path of the fixed radius and energy. This path are called orbitals and stationary state or allowed energy state. This energy levels are numbered as 1, 2, 3, etc. or the designated by K, L, M, N, etc. These numbers are known as principal quantum number. So basically this is our nucleus. Nucleus having a positively charged just because proton present in it. So next, first orbit, second orbit, third orbit and fourth orbit. They're denoted by either number 1, 2, 3, 4 or either a principal quantum number named by K, L, M, N. So these are the fixed orbit or fixed radius from this nucleus. So first postulate ka word, keyword kya yaad rakhoge? Stationary states or orbits. खाली यही याद रखिएगा, फिर आप उसके ऊपर से पूरा का पूरा जस्टिफिकेशन लिख सकते हो. तो सबसे पहले उसका व्हाट एक्चुअली मींस बाय ऑर्बिट क्या है वो डिस्कशन किया. ऑर्बिट कैसे नंबर्ड किया जाए दैट इज 1 2 3 4 और के एल एम एन एंड उसको डिनोट किया जाता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से. सो दिस इज ऑल अबाउट योर पोस्टुलेट नंबर 1. पिक्चरल डायग्राम बाजू में ड्रॉ किया हुआ है जस्ट फॉर योर सिंप्लीफिकेशन. नाउ पोस्टुलेट नंबर 2 की बात कर रहे हैं. व्हाट इज देयर इन पोस्टुलेट नंबर 2. In postulate number 2, the energy of an electron in an orbit does not change with the time. However, when the electron absorbs energy, it will move away from this nucleus. Most important चीज़ याद रखिए. अब मान लीजिए कि electron orbital number 1 पे है. If it acquires some amount of energy, then it jumps from 1 to 2. Once again, electron अगर one orbit में है without gaining an electron energy cannot jump from one level to the another level. Means जब तक electron energy absorb नहीं करेगा, gain नहीं करेगा, तब तक वो jump नहीं कर सकता है. Through the period, time being, वो एक ही orbital में movement करता रहेगा. Once again,
However, when electron absorb energy, जब तक वो energy absorb नहीं करेगा, it will move away from this nucleus. Means बाहर की तरफ move away, means nucleus से दूर. 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4 and so on. आगे बढ़ता जाएगा. That is higher energy level. When it loses energy, it will move towards to this nucleus. Means मान लीजिए अगर वो fourth orbit में पहुंच चुका है, तो फोर्थ से थर्ड में आने के लिए उसको एनर्जी रिलीज करनी पड़ेगी. देन एंड देन इट कन्वर्टेड इनटू दिस थर्ड ऑर्बिट. थर्ड ऑर्बिट से सेकंड ऑर्बिट में जाना है तो इट हैज टू रिमूव सम अमाउंट ऑफ एनर्जी. देखिए यहाँ पे मैंने एरो बाहर की तरफ दिखाया हुआ है. मीन्स इफ इट इज रिलीज एनर्जी देन एंड देन इट्स कम बैक टू दिस इनर ऑर्बिटल. मीन्स एनर्जी लॉस करेगा तो न्यूक्लियस के नजदीक आएगा, एनर्जी गेन करेगा तो न्यूक्लियस से बाहर जाएगा. वंस अगेन, फर्स्ट ऑर्बिट से सेकंड ऑर्बिट जाना है तो एनर्जी गेन करना पड़ेगा, दैट इज एब्सॉर्ब. सेकंड से थर्ड एब्सॉर्प्शन, थर्ड से फोर्थ एब्सॉर्ब. बट फोर्थ से थर्ड आने के लिए इमिशन, एनर्जी रिलीज करना पड़ेगा. थर्ड से सेकंड आने के लिए एनर्जी रिलीज करना पड़ेगा. सेकंड से वन आने के लिए एनर्जी रिलीज करना पड़ेगा. सो अब देखिए नीचे डायग्राम के अंदर मैंने क्लियरली शो करके दिखाया हुआ, दिस इज योर सेकंड डायग्राम. इन दिस केस इलेक्ट्रॉन इज इन एन आउटर इलेक्ट्रॉनिक शेल, वहां से वो अंदर की तरफ आ रहा है तो एनर्जी लॉस करेगा. दैट्स व्हाई माइनस डेल्टा एच न्यू. मींस देखिए यहाँ पे बैंड बताया वो थर्ड से सेकंड पे आ रहा है सो एनर्जी वो रिलीज करेगा. बट यहाँ पे सेकंड से थर्ड जा रहा है मींस एब्सॉर्ब सम अमाउंट ऑफ एनर्जी, सो दैट्स व्हाई इट्स प्लस एच न्यू. सो बेसिकली व्हेन आप आउटर ऑर्बिटल से इनर ऑर्बिटल आ रहे हो तो यू हैव टू रिलीज सम अमाउंट ऑफ एनर्जी. इनर ऑर्बिटल से आउटर ऑर्बिटल जा रहे हो, यू हैव टू गेन सम अमाउंट ऑफ एनर्जी और एब्सॉर्ब सम अमाउंट ऑफ एनर्जी. सो दिस इज ऑल अबाउट योर सेकंड पोस्टुलेट. पोस्टुलेट 3, द रेडियस ऑफ ऑर्बिट्स कैन बी गिवन बाय दिस इक्वेशन, दैट इज आर एन इज इक्वल टू ए जीरो एन स्क्वेयर, where A0 is equal to 52.9 picometer. Thus, the radius of the first stationary state is equal to 52.9 picometer. Why? Just because N is equal to 1, 1 square is equal to 1, A0 ki value 52.9 hai, and that's why this is called Bohr radius. Most important one marker question for your school examination concern, as well as MCQ mein competitive mein bhi pucha hua question hai. What is a Bohr radius value? तो 52.9 picometer है, वो याद रखिएगा. बहुत confusing होगा, option में 5.29 होगा, 52.9 होगा, बाजू में centimeter होगा, meter होगा, nanometer हो सकता है, but exact value is 52.9 picometer. As n increases, the value of r will increases. That is all about your third postulate. Here in case first thing, what actually means by radius? Nucleus to outermost shell distance is known as radius. Here in case this is your first orbit, so that's why that radius is known as R1. This is your second orbit, distance from nucleus to outermost shell is known as second orbit radius. And N is equal to 3, means distance from nucleus to outermost shell is equal to R3. Now equation kya hai? Rn is equal to N square into A0. A0 की वैल्यू क्या है? A0 की वैल्यू है 52.9 पिकोमीटर. सो व्हेन यू पुट 1 स्क्वायर इज इक्वल टू 52.9 पिकोमीटर, दिस इज नोन एज बोर्स रेडियस. अब सेकंड के लिए मेजर करना है तो 2 स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस, थर्ड का फाइंड आउट करना है तो 3 स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस, एंड देन सीरीज गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन. सो बेसिकली एन इंक्रीजेस, आर की वैल्यू भी ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा. वाई? फ्रॉम द न्यूक्लियस, फ्रॉम आउटर मोस्ट शेल डिस्टेंस इज ऑल्सो इंक्रीजेस. Postulate number 4, the energy of electron in an orbit is given by the expression. Energy ko kaise define kiya gaya? En is equal to minus RH. RH kya hai? Rydberg's constant. Rydberg scientist ka naam hai. Usi ke naam ke upar se constant hai, that is Rydberg's constant. And Rydberg's constant ki value fix hai, that is 2.18 into 10 to the power minus 18 joules. याद रख लीजिएगा, कई रेफरेंस बुक के अंदर लिखा होगा 21.8 into 10 to the power minus 19 joules.
दोनों मोर और लेस सही ही है. सो EN इज इक्वल टू माइनस आर एच इन टू वन अपॉन एन स्क्वायर वेर एन इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4 दैट इज ऑर्बिटल. फर्स्ट ऑर्बिट, सेकेंड ऑर्बिट, थर्ड ऑर्बिट सभी के लिए एनर्जी जो है वो डिफरेंस होगी. वाई? जस्ट बिकॉज न्यूक्लियस टू आउटर मोस्ट शेल क्या है? ऑर्बिटल का रेडियस. जितना न्यूक्लियस से नजदीक होगा उतना एनर्जी का वैल्यू डिफरेंस होगा. जैसे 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 आप दूर चले जाओगे तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो न्यूक्लियस से वो कम होता जाएगा. सो हियर इन केस द एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन एन ऑर्बिट इज गिवन बाय एक्सप्रेशन एस EN इज इक्वल टू माइनस आर एच वन अपॉन एन स्क्वायर व्हेन एन इज इक्वल टू 1, 2, 3 एंड आर एच इज रिस्ट बट कॉन्स्टेंट. Most important one marker question. Write down the value of Rydberg's constant in joules. Answer is 2.18 into 10 to the power 18. The energy of lowest state, that is ground state, that is E1 is equal to minus 2.18 into 10 to the power minus 18 joule. As the value of N increases, the energy of an electron is also increases. अब यहाँ पे कई बार सर confusion होता है, सर minus कब लेना है, plus कब लेना है? A simple reason dear, अगर आप इनर से आउटर की तरफ जा रहे हो तो आप एनर्जी ले रहे हो. यू आर गेनिंग सम अमाउंट ऑफ एनर्जी एट दैट टाइम, दैट इज अ प्लस. बट जो अगर आप बाहर से अंदर आ रहे हो, मीन्स ऑर्बिटल नंबर 4 से 3, 3 से 2, 2 से 1 आ रहे हो, तो दैट इज यू रिलीज सम अमाउंट ऑफ एनर्जी. एट दैट टाइम साइन डिफर्स. सो ये एक चीज याद रखिएगा. दैट इज ऑल अबाउट योर पोस्टुलेट नंबर 4. सो हियर इन केस देखिए, दिस इज योर न्यूक्लियस. न्यूक्लियस टू फर्स्ट ऑर्बिट, फर्स्ट ऑर्बिट का एनर्जी क्या होगा? E1, देन E2, देन E3. मीन्स व्हेन यू गो फार अवे फ्रॉम दिस न्यूक्लियस द डिस्टेंस इज इंक्रीजेस ड्यू टू दिस एनर्जी इज चेंजेस. फॉर्मूला क्या है? EN इज इक्वल टू माइनस आर एच अपॉन वन अपॉन एन स्क्वायर. सो 2.18 इंटू 10 टू द पावर 18 जूल्स. अगर माइनस है तो ये ऑटोमेटिकली माइनस 1 पॉइंट हो जाएगा, अगर बाहर आ रहा है तो प्लस हो जाएगा. सो दैट इज आर एच की वैल्यू 2.18 इंटू 10 टू द पावर माइनस 18 जूल्स. EN एनर्जी की वैल्यू क्या हो जाएगी? दैट इज माइनस आर एच वन अपॉन एन स्क्वायर. सो व्हाट इज द एनर्जी फॉर सर फर्स्ट एनर्जी लेवल? तो एनर्जी लेवल 1 के लिए क्या हो जाएगा? E1 इज इक्वल टू 2.18 इंटू 10 टू द पावर 18, 1 अपॉन 1 स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस 2.18 इंटू 10 टू द पावर माइनस 18 जूल्स. सो आपको दो चीज याद रखनी है. फर्स्ट बोर्स ऑर्बिट की जो वैल्यू थी रेडियस की वो क्या थी? 52.9 पिकोमीटर. लाइकवाइज फर्स्ट एनर्जी लेवल E1 की वैल्यू, एनर्जी की वैल्यू क्या है? तो माइनस 2.18 इंटू 10 टू द पावर माइनस 18 जूल्स. ये दो चीज आपको याद रखनी पड़ेगी. सो E1, E2 एंड E3 की वैल्यू कुछ रट्टा मारने की जरूरत नहीं, बट दिस इज इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट. सो E1 इज माइनस 13.6. देखिए बाहर जा रहे हैं एनर्जी बढ़ रहा है, दैट इज माइनस 3.40 एंड और बाहर जाओगे तो माइनस 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. सो दिस इज ऑल अबाउट योर पोस्टुलेट नंबर 4. पोस्टुलेट 5, द फ्रीक्वेंसी ऑफ द रेडिएशन एब्सॉर्ब और इमिट व्हेन द ट्रांजिशन अकर बिटवीन द टू स्टेशनरी स्टेट दैट डिफर इन एनर्जी ऑफ डेल्टा ई गिवन बाय न्यू इज इक्वल टू डेल्टा ई E2 बाय H माइनस E1 बाय H वेर E1 एंड E2 आर द एनर्जी ऑफ लोअर एंड हायर एनर्जी लेवल्स रिस्पेक्टिवली. दिस एक्सप्रेशन इज कॉमनली नोन एज बोर्ड फ्रीक्वेंसी रूल. पोस्टुलेट नंबर 5 क्या बता रहा है? ये ऑलमोस्ट सिमिलर है पोस्टुलेट नंबर 2 से, खाली एक फॉर्मूला नया आया है वही है. बेसिकली क्या होगा? एब्सॉर्ब एंड इमिट. अब एब्सॉर्ब कब करेगा और इमिट कब करेगा आपको सबको पता है. व्हेन इनर ऑर्बिटल से आउटर ऑर्बिटल की तरफ जा रहा है तो इट एब्सॉर्ब सम अमाउंट ऑफ एनर्जी, एंड व्हेन वो आउटर ऑर्बिटल से इनर ऑर्बिटल की तरफ आ रहा है एट दैट टाइम दे इमिट सम अमाउंट ऑफ एनर्जी एंड ड्यू टू दिस न्यू इज इक्वल टू डेल्टा ई. डेल्टा ई इज ऑलवेज अ चेंज. चेंज क्या होगा? इनर से आउटर या फिर आउटर से इनर. कई बार ये एक्सप्रेशन को ई आई एंड ई एफ से भी डिनोट किया जाता है, वेर ई आई इज एनर्जी फॉर फर्स्ट और इनिशियल एंड ई एफ इज इक्वल टू
एनर्जी फॉर फाइनल. सो ई1 एंड ई2 की तरह वहां पे ई एंड ई होगा, वहां पे होगा ई माइनस ई ई मींस फाइनल माइनस इनिशियल. सो दिस इज ऑल अबाउट योर फिफ्थ पॉस्टुलेट. लास्ट पॉस्टुलेट सिक्स्थ, द एंगुलर मोमेंटम ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इज एन इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच अपॉन 2π. वंस अगेन एमसीक्यू में पूछा हुआ क्वेश्चन, एंगुलर मोमेंटम इज मल्टीपल ऑफ एच अपॉन 4π, एच अपॉन 2π, एच अपॉन 3π, एच अपॉन π. कंफ्यूजन होगा, याद रखिएगा इंटीग्रल मल्टीपल क्या है, एच अपॉन 2π. दैट इज mE(ν)r इज इक्वल टू NH अपॉन 2π, वेर mE इज नथिंग बट मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, v इज नथिंग बट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, r इज इक्वल टू द रेडियस ऑफ बोर्स ऑर्बिट, वेर n इज इक्वल टू 1, 2, 3. Thus, the इलेक्ट्रॉन कैन मूव ओनली इन those ऑर्बिट whose angular momentum is an integral multiple of h upon 2π. So, the only certain fixed orbits are allowed. ऐसा नहीं है कि n orbit तक जाएगा. Fixed orbit जिसका h upon 4π integral multiple होगा, उतनी ही orbit available होगी. So, this is all about your sixth and final postulate. This is all about your Bohr's postulates. ये देखिए, दिस इज पॉस्टुलेट नंबर 5. डेल्टा इज नथिंग बट ef माइनस ei, जो मैंने बताया था en इज इक्वल टू माइनस rh अपॉन 1 अपॉन n स्क्वायर, व्हेन n इज नथिंग बट 1, 2, 3, rh इज नथिंग बट रिटबस कांस्टेंट. सो डेल्टा e इज इक्वल टू माइनस rh अपॉन nf माइनस ei. ei मींस इनिशियल एनर्जी लेवल. तो डेल्टा e इज इक्वल टू माइनस rh बाय nf स्क्वायर माइनस ऑफ माइनस आर एच अपॉन एन आई स्क्वायर. एन एफ मीन्स फाइनल ऑर्बिटल, एन आई मीन्स इनिशियल ऑर्बिटल. सो फ्रेंड्स, दिस इज ऑल अबाउट योर बोर्ड्स पोस्टुलेट. दिस इज मे बी आस्क इन 3 mark और 4 mark इन योर स्कूल एग्जामिनेशन. राइट ए शॉर्ट नोट ऑन बोर्ड्स पोस्टुलेट. फाइन, तो ये ऑल द 6 पोस्टुलेट्स आपको लिखनी पड़ेगी, 3 mark के अंदर पूछ रहे हैं तो. सो